हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बाइक टाउन पाकिस्तान। मेरा नाम है कुतुब और आज हम एग्जॉस्ट के ऊपर बात करने वाले हैं, उनकी प्राइस के ऊपर बात करने वाले हैं और उनका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये है होंडा CB 250cc बाइक, जिसके ऊपर एक्रा का एग्जॉस्ट लगाया गया है। स्पेशली ये एग्जॉस्ट 500cc बाइक के लिए है, लेकिन ये 250cc पे लगाया गया है। चलिए इसका साउंड चेक करते हैं, इसका साउंड कैसा है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये आपको 14 से 15 हज़ार में मिल जाएगा, चाहे आप चौधरी ऑटो से लें या चाहे आप रोडीज स्टोर से लें। और ये है होंडा का 150cc बाइक, जिसके ऊपर एक्रा का एग्जॉस्ट लगाया गया है। ये सेम एग्जॉस्ट है जैसे मैंने 250 का बताया था, जस्ट ये स्मॉल एग्जॉस्ट है, वो कुछ बड़ा है। ये है 150cc बाइक के लिए, वो है 500cc बाइक के लिए। चलिए इसका साउंड चेक करते हैं। और अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको 5 से 6 हज़ार में मिल जाएगा। और ये है यामा YBR-G, जिसके ऊपर ऐसे प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट लगाया गया है। ये स्पेशली 200cc बाइक के लिए है, लेकिन ये 125cc बाइक के ऊपर लगाया गया है। चलिए इसका साउंड चेक करते हैं, इसका साउंड कैसा है। और अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको 11 से 12 हज़ार में मिल जाएगा। इसकी शेप की वजह से इसकी प्राइस ज़्यादा है। तो ये है कैफ़े रेसर इन्फिनिटी हाई स्पीड 150cc बाइक। इसके ऊपर भी ऐसे ही प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट लगाया गया है। तो चले इसका साउंड चेक करते हैं, इसका साउंड कैसे है। और अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको 5,500 में मिल जाएगा। तो बस यार, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। और ये सब एग्जॉस्ट आप चाहे आप चौधरी ऑटो से लें, चाहे आप रोडीज़ स्टोर से ले लें या चाहे आप मार्केट से ले लें, आपको ये मिल जाएगा। और प्राइस यही सेम होगी जो मैंने बताई।